जी वीवर्स, मैं हूं आपका डॉक्टर हमेशा की तरह आपके साथ। आज फिर एक नई अलामात के साथ नई मरज़ पर हम बात करेंगे और मुख्तलिफ़ तरह से हमने हमेशा कोशिश की है कि गाइडेंस वीडियो आपको देते रहें। जो हमने पहले चंद ऐसी वीडियोस बनाकर आपको पेश की हैं उसमें मैदे से रिलेटेड हिचकी, मतली, कै जो स्टमक से रिलेटेड मेडिसिन थी हमने वो आपको बताई और उसमें आपको अलामात भी बताई। और आज का जो हमारा मौजू है वो है डकार। अक्सर आप देखते हैं कि खाना खाने के बाद या बदहज़मी के वसीला से बहुत सारे लोगों को डकार बहुत ज़्यादा आते हैं। तो किसी आप महफिल में बैठे हैं तो आपको अच्छा नहीं लगेगा कि आप इस तरह से डकार लें, ताकि किसी को अच्छा लगता है, किसी को नहीं लगता, तो उससे अक्सर ऐसा होता है स्मेल भी आती है। और ये तमाम स्टमक की प्रॉब्लम की वजह से ही पाई जाती है। पेट का इसमें तनाव पाया जाता है और इसमें डकार की भी ऐसा है कि कभी तो बुलंद आवाज़ में डकार आते हैं और कभी ऐसा होता है कि आपने जो खुराक खाई होती है उसी का डकार आता है और वो खुराक तक आपके मुंह में आ जाती है। उसकी वजह ये होती है कि आपका जो स्टमक है वो इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रहा। आपको जितनी खुराक खानी चाहिए थी आपने उससे अबव खुराक खाई है, इसलिए वो उसको उठा के बाहर फेंक रहा है। तो इसलिए इसके लिए दो तरह की मेडिसिन इस्तेमाल होती हैं। अगर आपका बुलंद आवाज़ वाला डकार आए जिससे आवाज़ निकले ज़्यादा, तो उसके लिए भी मेडिसिन है। और अगर खुराक साथ आए तो उसके लिए भी मेडिसिन है। आज मैं आपको दो मेडिसिन बताऊंगा और दोनों मैंने आपको डेफिनेशंस लहदा बता दी हैं इनकी, कि अगर खुराक बाहर आए, आवाज़ नहीं आ रही, तो खुराक आपके मुंह में आ गई है जो खाई है, तो उसके लिए मेडिसिन फ़र्क है। पर अगर आवाज़ के साथ आ रहा है तो उसके लिए मेडिसिन फ़र्क है। ये समझने की बात है। तो आप पहले नंबर वाली मेडिसिन को यूज़ करें कि अगर आवाज़ वाला डकार होगा तो उसके लिए जो आपने मेडिसिन यूज़ करनी है उसका नाम है आर्जेंटम नेट। आप उसको इस्तेमाल करें, उससे आपके डकार जो हैं वो आवाज़ वाले ठीक हो जाएंगे। और अगर आपके डकार लेने से खुराक जो है वो आपके मुंह में आ रही है, फिर कुछ लोग उसको फेंक देते हैं, कुछ फिर निकल जाते हैं, ठीक है, और उसके लिए जो आपने मेडिसिन यूज़ करनी है उसका नाम है कार्बोविज। ये दो मेडिसिन हैं और मज़ीद और भी अलामात होती हैं इनकी, आप हमें बता सकते हैं, रब्ता कर सकते हैं। तो आपसे स्पेशल रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसको दूसरों के साथ शेयर करें। थैंक यू सो मच। खुदा हाफिज़।